साइनस में संक्रमण की कंडीशन, बार बार कफ बनना, घबराहट होना और खांसी आना, यहाँ तक कि अस्थमा जैसी कंडीशन में साइनस ड्रॉप बहुत ही अच्छा कार्य करती है। हील वेल कंपनी की आती है। इसका डोज 10 बूंद 1/4 कप पानी में दिन में 2 बार और बच्चों में 5 बूंद 1/4 कप पानी में 2 बार डॉक्टर की सलाह से लेना पड़ता है। दोस्तों, हील वेल कंपनी का ये साइनस ड्रॉप 30 ml पैकिंग में आता है। इसकी यदि प्राइस की बात करें तो ये लगभग 150 रुपये का आता है। दवा को डॉक्टर की सलाह के अनुसार लें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।